हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। चलिए आज हम अनबॉक्स करते हैं इस प्रोडक्ट को, जो क्या है माइक्रोन फाइन नाइन पेन्स पैक ऑफ 8, जिसमें मिलते हैं 5 अल्ट्रा फाइन नेट साइजेस जो है केमिकली स्टेबल, वाटरप्रूफ एंड फेड रेजिस्टेंस। फर्स्ट हमने यूज़ किया 08 एंड सेकेंड है 05। इसके बाद यूज़ करेंगे, चेक करते हैं हम 04 को। काफ़ी स्मूथली वर्क कर रहे हैं ये। इसकी प्राइस की बात करते हैं, ये मुझे मिला है 799 में और करंटली प्राइस भी इसका 799 में है। इसको मैंने अमेजोन से परचेज़ किया था। अगर आप लोग भी इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट्स करिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, बाय बाय।